बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट उत्तर बंगोपसागर अंचल में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि प्रबल वर्षा संभावना जानिबा संपूर्ण अपडेट जहाँकि पाणीपाग को नहीं तेज ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेबे उत्तर बंगोपसागर अंचल में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि आगामी 24 घंटा मध्य आहरी अधिक घनीभूत होगा संभावना घनीभूत सहित स्पष्ट चिन्हित लघुचाप रूप नेबा आशंका तेबे लघुचापटी पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करें उत्तर ओडिशा और पार्श्ववर्ती पश्चिम उपकूल मुहां संभावना बात्या उइफार अवशिष्टांश प्रवेश प्रभाव में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना यह आगामी 24 घंटा मध्य आहरी अधिक घनीभूत होगापाई पाग अनुकूल रही प्रभाव में आज उत्तर अभ्यंतरण और उपकूल ओडिशा रे मध्यमरू प्रबल वर्षा होवार आशंका रही विशेषकर 26 तारिख पर्यंत विस्तृत अंचल में वर्षा संभव रही तेज आज केन्दुझर मयूरभंज कोरापुट और मालकानगिरी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा पर ऑरेंज वार्निंग जारी कर सहित बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जाजपुर ढेंकानाल अनुगुल देवगढ़ और सुंदरगढ़ जिले में प्रबल वर्षार आशंका रही सहित आज मोट 15 जिला को येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग लघुचाप प्रभाव में आसंता काली भीषण वर्षा होबार संभावना रही केन्दुझर और मयूरभंज जिला रेड वार्निंग जारी कर बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जाजपुर ढेंकानाल अनुगुल और सुंदरगढ़ जिला ऑरेंज वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग लघुचाप प्रभाव में समुद्र अशांत रहा आशंका थिबारु मत्स्यजीवी को समुद्र को मना कर एसहित वज्रपातर आशंका थिबारु घर पदाको न बाहरिया सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग विभाग सतर्क रुहतु और सुरक्षित रहतु एवं आपण मैंने केउ जिलार वीडियो देखुंत आमको निहाती छोट कमेंट माध्यम कमेंट करने को आमर अनुरोध।